दरम्यान या घटनास्थळावरून अधिक माहिती देत आहेत आमचे प्रतिनिधी विवेक गुप्ता आपण ऐकूयात कोशिश करे तो ये जो ब्रिज है काफी अहम ब्रिज माना जाता है इस ब्रिज के राइट हैंड साइड सी एस टी स्टेशन है और लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पे जो बीएमसी की इमारत के साथ साथ जो टाइप्स ऑफ इंडिया की इमारत है सैकड़ों लोग यहाँ पे काम करते हैं और जब जब ये रश आवर होता है तो सैकड़ों की तादाद में साउथ मुंबई में जितने दफ्तर हैं वो उन दफ्तर में काम करने वाले लोग इसी ब्रिज का इस्तेमाल कर सीएसटी रेलवे स्टेशन जाते हैं अगर मैं अपने कैमरामैन से बोलूंगा आप एक फिर से देख सकते हो जो बीएमसी बिल्डिंग मेरे सीधे हाथ है ये हेडक्वार्टर है बीएमसी का जहां पर इसकी जिम्मेदारी होती है और ठीक उस साइड में अगर अपने कैमरे से बोलेंगे आप सामने देख सकते हैं वो सी एस टी स्टेशन है तो आप समझ सकते हैं कि इस जो या और ये सेंट्रल लाइन का बहुत बड़ा और, और काफी अहम स्टेशन है जो सेंट्रल लाइन के लगभग पर... पचास से साठ लोगों को डेली लो, लो, लोकल ट्रेन यहां से लोगों को पकड़नी पड़ती है तो अंदाजा लगा सकते हैं कि साउथ मुंबई जो काफी पौष इलाका माना जाता है उस इलाके में ये ब्रिज गिर जाना अपने आप में कई सवाल खड़े होता है और ठीक मेरे पीछे आप देख सकते हैं जो ब्रिज है उसका हिस्सा जो प्लेटफॉर्म है हम आपको बताएंगे जो ब्रिज का प्लेटफॉर्म है वो पूरा नीचे तरह गिर चुका है इस इस सड़क पे जिस जगह जो जो विजुअल आप देख रहे हैं एनी टाइम जब रश आवर होता है तो सैकड़ों गाड़ियां इस सड़क पे दौड़ती हैं और जब ब्रिज गिरा था उस समय राहत की बात है कि कोई गाड़ी मौजूद नहीं थी तो आम प्रतिनिधि ने ही सगड़ी माहिती दिल्ली है कि नेमका तो फुट ब्रिज होता तो नेमका कुठे होता विनोद तावडे काही वेळापूर्वी शिक्षण मंत्री त्यांनी सांगितलं की संध्याकाळी बरोबर सात वाजून वीस मिनिटांनी हा पादचारी पूल आहे त्याचा जवळपास साठ ते सत्तर टक्के भाग आहे तो खालच्या रहदारीच्या रस्त्यावरती कोसळला त्यावेळेस त्या पादचारी पुलावरून काही लोक जात होते सुदैवानं खालून गाड्या फार जात नव्हत्या मात्र काही लोकांची रहदारी तिथे होती आणि हा पादचारी पूल कोसळल्यानंतर पाच जणांचा आतापर्यंत याच्यामध्ये मृत्यू झालेला आहे तर अडतीस जण सध्या जखमी झालेले आहेत ज्यांच्यावरती वेगवेगळ्या तीन रुग्णालयांमध्ये सध्या उपचार सुरू आहेत अतिशय दुर्दैवी अशी ही घटना मागच्या तीन वर्षात तिसऱ्यांदा एखाद्या पादचारी पुलावरती रेल्वे पुलावरती अशा पद्धतीची दुर्घटना झाल्याची बातमी समोर येते दोन हजार सतराला एल्फिस्टन रेल्वे स्टेशनच्या शेजारी एल्फिन्स्टनच्या पुलावरती चेंगरा चेंगरी झालेली होती एका अफवेमुळे ज्याच्यामुळे तेवीस जणांना आपला जीव गमावा लागलेला होता पन्नासहून जास्त लोक त्याच्यामध्ये जखमी झालेले होते त्याच्यानंतर दुसऱ्याच वर्षी जुलै महिन्यामध्ये दोन हजार अठराला अंधेरी जवळ एक पूल पडलेला होता ज्याच्यामध्ये एकाला आपला हकनाक जीव गमवावा लागला तर चार जण जखमी झालेले होते त्याच्यानंतर आता हे नवीन वर्ष आलं पुन्हा एकदा एका वर्षाच्या आतच ही महाराज टर्मिनस के आगे जो ब्रिज कोलॅप्स हु अत्यंत गंभीर दुःखद घटना है प्राप्त जानकारी के अनुसार मृत्यू हुई है दो लोग क्रिटिकली इंजर्ड है और कई लोग घायल हैं इस पूरी घटना की उच्च स्तरीय जांच के आदेश हमने दिए हैं विशेष रूप से जो मैंने जानकारी मुंबई महानगर पालिका के आयुक्त से प्राप्त की है उसमें करीब 1980 में इस ब्रिज का निर्माण हुआ था और पिछले साल जब मुंबई में दुर्घटना हुई थी उस समय सारे फुट ओवर ब्रिज चाहे वो रेलवे के हो चाहे महानगर पालिका के हो इनका एक स्ट्रक्चरल ऑडिट करने का आदेश दिया गया था और इस पुल का भी स्ट्रक्चरल ऑडिट किया गया था और जो जानकारी मुझे कमिश्नर ने दी है उसमें इसको स्ट्रक्चरल ऑडिट में फिट पाया गया और कुछ माइनर रिपेयर्स कहे गए थे उसके बावजूद अगर ये पुल गिरता है और इतनी भीषण दुर्घटना होती है तो कहीं ना कहीं ये स्ट्रक्चरल ऑडिट के ऊपर भी एक प्रश्न चिन्ह निर्माण होता है और इसकी भी जांच की जाएगी स्ट्रक्चरल ऑडिट अगर गलत किया गया है उसका रिपोर्ट अगर ठीक नहीं आया है उसमें अगर कोताही बरती गई है तो निश्चित रूप से ये एक सदोष मनुष्यवत का ऑफेंस भी इसमें दाखिल किया जाएगा और जो माइनर रिपेयर्स कहे गए थे वो कहाँ तक किए गए इस बात की भी जानकारी ली जाएगी ये जो उच्चस्तरीय कमिटी है इसके माध्यम से निश्चित रूप से हम लोग कड़ी से कड़ी कार्रवाई इस मामले में करेंगे इसमें जिन परिवारों को क्षति भुगतनी पड़ी है उनके साथ हमारी संवेदनाएं हैं जो इसमें जिनकी मृत्यु हुई है उनके परिवारों को पाँच लाख रुपया मदद दी जाएगी जो जख्मी है उनको पचास हज़ार रुपया मदद दी जाएगी और साथ साथ उनका जो मेडिकल का सारा खर्चा है वो तो भी सरकार की ओर से दिया जाएगा ये बहुत ही गंभीर घटना है और इसको बहुत ही सरकार ने सीरियसली लिया है और इसके तहत तक पहुँच हम लोग जाँच करके और जो दोषी है उनके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करेंगे जांच रिपोर्ट कितने दिनों में मांगनी है आपने देखिए अभी उसकी जो प्राथमिक रिपोर्ट है वो तो बहुत जल्दी आ जाएगी लेकिन उसकी डिटेल रिपोर्ट आने में थोड़ा समय लगेगा तेव्हा जे कोणी दोषी असतील त्यांच्यावरती सदोष मनुष्यवधाचा गुन्हा दाखल केला जाईल असं सरळ सरळ आज मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांनी सांगितलेलं आहे सोबतच ज्यांना याच्यामध्ये आपला हकनाक बळी ग गेलेले आहेत ज्यांना आपला जीव गमावा लागलेला आहे त्यांना पाच लाखांची मदत राज्य सरकारनं जाहीर केलेली आहे सोबतच पन्नास लाख पन्नास हजारांची मदत जखमींना जाहीर करण्यात आलेली आहे जे जखमी सध्या वेगवेगळ्या रुग्णालयामध्ये उपचार घेत आहेत त्या सगळ्यांचे उपचार मोफत केले जातील अशी माहिती देखील मुख्यमंत्र्यांनी दिलेली आहे